वो देखो, पीहू आ गई। इसके बाल कितने घने और शाइनी दिख रहे हैं। जरूर पार्लर का कमाल है। ये पार्लर का नहीं बल्कि IMC केश हेयर कंडीशनर का कमाल है। ये बालों को ताजगी का एहसास दिलाता है, उन्हें घना दिखाने में मदद करता है। ये ऊपरी त्वचा में प्राकृतिक पोषक तत्वों को सील करता है, जिससे आपके बालों को प्राकृतिक चमक मिलती है। साथ ही ये बालों को मजबूत कर और उनके विकास में मदद करता है। तो अब से अपने बालों के लिए अपनाएं IMC केशविन हेयर कंडीशनर।